बच्चों की दुनिया की डबल एज स्वैड। इसकी खास बात ये है कि इसको बच्चे एक हाथ से 360 मूव कर सकते हैं। ये हमने इसको किया ऑन बटन के साथ में, और इसको इसमें साउंड इफेक्ट के साथ साथ बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की 360 व्यू है। इसकी खास बात यह है कि ये कहीं पे भी टकराती है तो इसमें हर बार साउंड एक छोटा सा निकलेगा और ये लाइट चेंज करेगी। बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी की है। इसके कि इसको खत्म हो जाने के बाद सी टाइप चार्जिंग से बहुत ही सिंपली आप चार्ज कर सकते हैं। स्वेड को लेना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ आकर विजिट कर सकते हैं। अगर आप हमारे यहाँ नहीं आ पा रहे हैं तो हमारे बायो में एक अमेजोन का लिंक दिया हुआ है, उस लिंक में जाके आप किसी भी सामान को अमेजोन के थ्रू आप खरीद सकते हैं।